Hi dear friends, click on the like button and the subscribe button and hit the bell icon for our latest video updates. And don't forget to follow on Instagram. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विपुल और आप देख रहे हैं शर्मा जी ब्लॉग। सो आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि रेनी सीज़न वगैरह अपन जो आ जाता है अपना, तो उसमें चेन वगैरह का काफ़ी वो रहता है, अपन को क्या क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए अपन को, और चेन वगैरह कैसे क्लीन करनी चाहिए इसमें पूरा बताएंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें, तो अभी मैंने हाल ही में इसकी चेन क्लीन करी है, तो आपको बता देता हूँ मैं किस तरह से क्या चेन क्लीन हो सकती है, पूरी प्रोसेस बता दूँगा मैं आपको इस वीडियो में। चलिए फिर देखते रहिए आगे। तो पहले अपन को क्या करना है, या तो अपन को चेन को प्रेशर से वॉश करना है, तो इसका सारा क्या है कचरा आपको जो जम जाता है, ये ऑयल वगैरह ये सब निकल जाए, या फिर बारिश का गंदा पानी जम जाता है वो सब निकल जाए। प्रेशर से वॉश करना है इसको। उसके बाद में या तो चेन ल्यूब आता है, वो अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास चेन ल्यूब यूज़ नहीं करना, या फिर आप अफोर्ड कोई नहीं कर सकता, या फिर आपको अवेलेबल नहीं हो रहा कहीं पर, तो आपको सीधी सी बात है, एक चीज़ मैं बता देता हूँ आपको, वो चीज़ कर सकते हैं आप, उससे एकदम क्लीन हो जाएगा और बढ़िया भी रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, जंग वगैरह नहीं आएगा उसमें बिल्कुल भी चेन में। तो प्रेशर से वॉश करने के बाद में इसको एक बार कपड़े से पोंछ देंगे पूरी चेन एकदम मस्त हो जाएगी। उसके बाद में अपन क्या करेंगे, फ्रेश ऑयल लेंगे, फ्रेश ऑयल को उसमें पूरा यहाँ पर लगा देंगे और टायर घुमाएंगे इस तरह से, तो हर जगह फ्रेश ऑयल आराम से लग जाएगा। उसके बाद में फ्रेश ऑयल के बाद में थोड़ा सा इसको अपन चलाएँगे टायर को, और उसको चलाने के बाद में अपन एकदम जो कंडीशन होगी, मैंने ये फ्रेश ऑयल से ही किया, तो आप देख सकते हैं करीब 1-2 दिन हो चुके हैं इसको, तो आपको दिख रहा होगा एकदम क्लीन है चेन। तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, और इसमें कोई ज़्यादा चार्ज भी नहीं लगता, मतलब आपका फ्रेश ऑयल वगैरह तो पड़ा ही रहता अपना बचा हुआ गाड़ी का, तो उसको अपन यूज़ कर सकते हैं इसमें, और ज़्यादा कुछ वो भी नहीं आता। जैसे अपन चेन ल्यूब्रिकेशन जो आते हैं वो काफ़ी महंगे आते हैं आजकल, तो उसकी वजह अपन ये यूज़ कर सकते हैं, या फिर कहीं अवेलेबल नहीं हो अपन को, तो उस हिसाब से अपन ये यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। और रेनी सीज़न में अपन को और प्रोटेक्शन क्या देनी है, पेंट वगैरह में जैसे अगर पानी की जगह खड़ी नहीं करना है, तो उससे क्या है कि अगर कहीं से पेंट ख़राब हो रहा है तो जंग वगैरह आना शुरू हो जाता है। तो आपको मालूम है पूरी लगभग इसमें आयरन की बॉडी आती है पूरी, तो इसमें चांसेस ज़्यादा रहते हैं इसमें जंग वगैरह लगने के, अगर कहीं से अगर पेंट ख़राब हो रहा हो तो। देन नेक्स्ट चीज़ जो है, जो इसकी डिस्क है, इसमें भी जंग आने के वो काफ़ी वो चांसेस रहते हैं, और इसके पैड वगैरह जाम हो जाते हैं डिस्क में। और इसको कभी यूज़ ना करें, मतलब ज़्यादा यूज़ ना करें अगर बारिश हो रही हो तो, क्योंकि ये बिना ABS वाला वर्जन है, इसके लिए बता रहा हूँ मैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम होती है, अपन जैसे यूज़ करेंगे डिस्क लॉक हो जाएगी, और लॉक होते ही इसमें क्या स्लिप होने का भयंकर बहुत ज़्यादा 100% चांसेस लेते हैं। तो इस वजह से क्या है, पीछे वाला ब्रेक यूज़ करना चाहिए इसमें रेनी सीज़न में। तो 2-3 चीज़ें ये हैं इसमें। और इसमें क्या है कि अगर जैसे कहीं बारिश आ रही है, पानी गिर रहा है, तो अपन को क्या है साइड में खड़ी कर दें, तो इसमें क्या है जंग नहीं लगता, तो इसी वजह से क्या ब्रेकिंग वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो ये चीज़ें हैं। और तो फ्रेंड नेक्स्ट चीज़ जो है, जो इसका फ्यूल टैंक का है, जो है इसमें क्या अपन को ये ध्यान में रखना हमेशा कि हमेशा सही ढंग से लॉक है, और इसका रबड़ वगैरह कहीं से लीकेज नहीं कर रहा है। नहीं तो अगर ये लीकेज करेगा तो इसमें पानी वगैरह जा सकता है टंकी में, और फिर वो वाटर मिक्स हो जाएगा, पेट्रोल वाटर, तो उसमें दिक्कत करेगी फिर स्टार्टिंग वगैरह में। और इंजन वगैरह भी, कार्बोरेटर में कचरा चल जाएगा, तो उसको पूरा साफ़ करवाना पड़ेगा फिर। तो एक चीज़ ये है कि इसका श्योर कर लीजिएगा आप कि इसका रबड़ वगैरह नहीं कट रहा हो, और बिल्कुल भी ये लीकेज नहीं हो रहा हो। तो ये सब चीज़ें का ध्यान रखना पड़ता है थोड़ा बहुत। और ऑयलिंग वगैरह करनी पड़ती है टाइम पे, जैसे ब्रेकिंग वगैरह है जो अपनी, ये थोड़ा हार्ड हो जाता है बारिश में पड़े। और देख सकते हैं आप, जैसे ये डिस्क वगैरह का ऑयल लेवलिंग वगैरह चेक कर लो, ये सब है। तो ये नॉर्मल चीज़ अपन को चेक करती रहनी चाहिए, और रेनी सीज़न में तो बिल्कुल ही कर लेनी चाहिए। ये शॉकर है, इसमें आवाज़ आने लग जाती है, आप देख सकते हैं इसमें। जो नेक्स्ट चीज़ जो है, इसमें रबड़ लगे रहते हैं, तो ये आवाज़ करने लग जाते हैं थोड़े बहुत, चूँ की आवाज़ आने लग जाती है। तो इस वजह से क्या है, इसमें अपन को थोड़ा प्रेशर से वॉश करवा लें, तो ये सारी चीज़ें गायब हो जाती है। जैसे यहाँ जो होता है, इसमें इस चीज़ में रबड़ रहता है, और ये कभी ये आवाज़ करने लग जाता है, तो इसमें ऑयल वगैरह या ग्रीसिंग वगैरह खुलवा के एक बार करवा देना अपन, तो ये सब सही हो जाता है। रेनी सीज़न में ये काफ़ी रहता है, एक रबड़ यहाँ रहता है इसमें लॉक में, और एक यहाँ नीचे की तरफ रहता है। तो ये सब चीज़ें हैं थोड़ी बहुत, इन सब का ध्यान रखना पड़ता है। स्टैंड वगैरह थोड़े टाइट हो जाते हैं इसमें बहुत ज़्यादा, मैंने देखा एक बार, तो इसमें भी मैंने अभी ऑयलिंग करी है, तो अब तो ये एकदम ठीक स्मूथ हो गया है। और इसको साफ़ करते रहना चाहिए, नहीं तो क्या है, इसका पेंट वगैरह ख़राब होने का बहुत ज़्यादा डर रहता है रेनी सीज़न वगैरह में। आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे देखें बोल्ट में इसका यहाँ पे हल्का सा ऑरेंज आना शुरू हो गया, तो इसको भी साफ़ करना पड़ेगा, नहीं तो ये पूरा और भी ज़्यादा जंग सा हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो इसमें ध्यान रखने की बातें हैं। तो फ्रेंड, आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना शर्मा जी ब्लॉग्स को। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस।